Good morning, my dear student. Today we are going to discuss your class 8 SST chapter India after independence. My dear student, if you have remember my previous class where I had discussed the problem of our country. I had also discussed about the future of our constitutions, where I taught you that equality before law, adult franchises, and the special privileges for the poorest and disadvantaged people. These topics which we have read, which we have discussed, and thereafter, what we read. If you will see your book, I hope you have remember that thereafter we discuss about that the demand for the Constituent Assembly member for their own people. Their own people, it means those peoples who are not in the part of the mainstream of the society. Those people who suffer a lot of problem. Social discrimination, economical discrimination, political discrimination, and religious discrimination also. As I told you, that the depressed class people, they had no right to enter a temple. So what happened? If you have remembered the chapter, the social reform, where we discussed that Jyotiba Phule, B.R. Ambedkar, Pandit, and thereafter Periyar, M.K. Gandhi also, they started campaign against this type of extremist practices which were done by the upper class society. According to that, if man is equal, if God create on the ground of equal basis, so why they had no right to enter the temple? Why they had no right to worship the God? And that is the main things. So that's why the special privileges that was adopted by Constituent Assembly. ये कारण था जिसके लिए Constituent Assembly के member ने इन चीजों को, स्पेशल प्रिविलेजेस को, रिजर्वेशंस को कमजोर वर्ग के लिए स्वीकार किया. फिर हमने बात की अदर टॉपिक्स पे, और वो टॉपिक था कि हु वुड पावरफुल, आई मीन टू से दैट सेंटर वर्सेस स्टेट, सेंटर वर्सेस स्टेट. द कॉन्स्टिट्यूट असेंबली स्पेंट मेनी डेज discussing the power of the central government versus those of the state government. So what we need today? The power of this central government versus state government. Central government versus state government, दोनों के बीच कौन पावरफुल होगा, इन चीजों पर चर्चाएं चलिए. और ये चर्चा काफी लंबी चली. द प्रोमिनेंट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मेंबर, दे बिलीव दैट सेंटर शुड बी मोर पावरफुल देन द स्टेट. बट द अदर, व्हाट दे फील्ड, आई मीन टू से दैट एज आई टॉट यू दैट द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मेंबर फ्रॉम मैसूर एंड द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मेंबर
from Madras. What was their demand? What was their argument against the center should be more powerful than state? They argued that ki agar center adhik powerful bana, सेंटर दिल्ली में है, वो दूर के राज्यों के सोशल वेलफेयर के लिए काम कैसे कर सकता है? वो राज्य जो दूर बैठे हुए हैं, जो दूर स्थित हैं, उनके लोगों के बारे में सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे जान सकता है? दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट एंड द जेन्युइन क्वेश्चन asked by the that those constituent assembly member that come from the what the first dur ke rajyo se jab aaye hue the like madras like mysore and such type of others unhone kuch arguments diya jinke bare mein humne baat ki thi humne kaha tha ki jab baatein karte hue kehte hain ki the some members thought that the central interest should be foremost, while a strong center, it was argued, would be in position to think, to plan for well-being of the country as a whole. And the other member, here, other member, it means those member who felt that the state should be more powerful. What is their argument? They said, a member from Mysore, their statement, but before we discussed the statement of the member of Mysore, we had also aware of that the other members, they felt that the provinces should have greater autonomy and freedom. And how can they want to prove their statement? कैसे वो कर रहे हैं? तो कहते हैं कि democracy is centered in Delhi and it is not allowed to work in same sense and spirit in the rest of the country. किस डेमोक्रेसी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कहां सेंटर्ड है? दिल्ली में. और कैसे संभव है कि वो दूर के राज्यों में अपनी इस व्यवस्था को लागू कर सकेगा? एंड अदर मेंबर द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मेंबर फ्रॉम मद्रास दे आर्ग्यूड दैट व्हाट द इनिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर वेल बीइंग ऑफ द पीपुल ऑफ द प्रोविंसेस शुड रेस्ट विद द प्रोविंशियल गवर्नमेंट. The initial responsibility for the well-being of the people of the provinces should rest with the what the provincial government. ये कह रहे हैं कि जो आवश्यक आवश्यकताएं हैं, जो प्रारंभिक और प्राथमिक जरूरतें हैं राज्य के लोगों की, इसकी व्यवस्था करने का अधिकार किसे मिलना चाहिए? इसकी व्यवस्था करने का अधिकार ये राज्य समझ सकता है. स्टेट इन चीजों को भली बात समझ सकता है सेंटर की अपेक्षा, क्योंकि सेंटर को इसके बारे में भली बात पता नहीं है. आई एम टेलिंग दैट द मेंबर ऑफ मद्रास ही क्लियरली एक्सप्लेन दैट वी शुड थिंक अबाउट कि द इनिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द वेल बीइंग ऑफ द पीपुल of the provinces should rest with the provincial government. Provincial government के लिए ये जरूरी है कि उन्हें ज्यादा अधिकार दिए जाए, तभी वो अपने राज्य के लोगों के हितों के लिए काम कर सकता है. अब यहां पे कॉन्फ्लिक्ट दिख रहा है. कॉन्फ्लिक्ट इट मीन्स कि इन चीजों के आधार पे आप ये समझने का प्रयास करिए कि अब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली दो पार्ट में डिवाइड हो चुकी थी. एक वो वर्ग था जो ये सोच रहा था कि सेंटर को ज्यादा पावरफुल होना चाहिए, और एक वो वर्ग था जो सोच रहा था कि नहीं, स्टेट को ज्यादा पावरफुल होना चाहिए. क्यों? दोनों के अपने अपने तर्क थे. सेंट्रल गवर्नमेंट के लोग जो ये मानते थे कि सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा पावरफुल हो, उनका ऐसा मानना था कि यदि सेंट्रल गवर्नमेंट पावरफुल नहीं होगा तो वो पूरे देश के लिए एक साथ लोक कल्याणकारी योजनाएं कैसे बना पाएगा? यदि सेंट्रल गवर्नमेंट पावरफुल नहीं होगा तो वो एक साथ पूरे देश के राज्यों को यूनाइट कैसे रख सकता है? यदि सेंट्रल गवर्नमेंट पावरफुल नहीं होगा
तो वो एक दूसरे के साथ इंटीग्रेशन, समन्वय कैसे स्थापित करेगा। और दूसरी तरफ वो लोग थे जो ये सोचते थे कि यदि सेंट्रल गवर्नमेंट अधिक पावरफुल हो गया, यदि सेंट्रल गवर्नमेंट को पावरफुल बनाया गया और स्टेट गवर्नमेंट को कम पावरफुल बनाया गया, तो स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन एक संस्था के रूप में काम करने वाली एक कमजोर व्यवस्था होगी। उनका मानना था कि सेंट्रल गवर्नमेंट से ज्यादा ऑटोनॉमस पावर, इट मीन्स कि स्टेट को ज्यादा ऑटोनॉमस पावर दी जाए, जिससे वो अपने लोगों की, जिससे वो अपने यहाँ के मेन जो योजना है, पॉलिसीज हैं, उनको बना सके, उसे पैसे के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड ना होना पड़े। अब ये सोच शुरू हो चुकी थी और इसीलिए दोनों के बीच कॉन्फ्लिक्ट था। तो कैसे इसका सॉल्व हुआ? कहता है कि द कॉन्स्टिट्यूशन सॉट टू द बैलेंस दीज कॉम्पिटिटिंग क्लेम्स प्रोवाइडिंग थ्री लिस्ट ऑफ द सब्जेक्ट। अब तीन लिस्ट बने। What I'm telling, the seventh schedule in the constitution, in the Indian constitution, the seventh schedule in seventh schedule in seventh schedule what the provision the list subject list ye yahan samjha ke main isko yahan rakha subject list subject list teen aadhar par baante hain ek union list ek state list और एक कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, जो अति महत्वपूर्ण विषय के मुद्दे थे वो यूनियन लिस्ट में रखे गए। सब्जेक्ट लिस्ट में राज्यों के हितों के लिए, सोशल वेलफेयर के लिए चलाई जाने वाली राइट्स यहां रखी गई और कॉन्करेंट लिस्ट में ऐसे कानून जहां पे सेंट्रल प्लस स्टेट दोनों काम करें। कितने कितने विषय थे? तो कहते हैं कि यूनियन लिस्ट में कुल 99 ओरिजिनली, थे, लेकिन अभी वर्तमान में कितने हैं? 100 सब्जेक्ट है। किसमें? सब यूनियन लिस्ट में। अब कहता है स्टेट लिस्ट में कितने हैं? कहता है स्टेट लिस्ट में ओरिजिनली 61, लेकिन अभी वर्तमान में कितने हैं? 66 सब्जेक्ट। और कॉन्करेंट लिस्ट में कितने हैं? तो कहता है ओरिजिनली 47, कहीं 46 भी दिया हुआ है, और अभी वर्तमान में कितने हैं? 52 सब्जेक्ट है। तो आपने देखा यहां पे ऑन द बेसिस ऑफ व्हाट द आपसी सहमति के आधार पे लोगों ने अधिकारों का बंटवारा किया, बराबर बराबर अधिकार अपने अपने अलग कर लिए। कहता है कि अंडर आर्टिकल 246 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद द डिवीजन ऑफ द राइट्स एंड अकॉर्डिंग टू दैट आर्टिकल 246 द लिस्ट द इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट दैट वॉज कैटेगराइज इन थ्री लिस्ट द फर्स्ट लिस्ट The union list. In the union list,
originally 99 subject they were be a part, and thereafter the state list 61 subject in the state list and 46 in concurrent list. But the number of these that increased after some time according to their needs, according to their demands, that has amended. And now that time in subject list the 100 subject, in the state list is 66 subject, and in concurrent list not 46, nowadays it is the 52 subject. तो इसके आधार पे क्या किया गया, अधिकारों को बांट करके सहमति की गई. इट मीन्स इफ यू विल सी, इफ यू ट्राई टू अंडरस्टैंड दीज ऑल प्रॉब्लम्स इन द वेरी इजी लैंग्वेज, कैसे समझेंगे इसको? तो कहते हैं द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इज द सुप्रीम लॉ गवर्निंग द कंट्री. नो डाउट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इज सुप्रीम लॉ गवर्निंग व्हाट? सुप्रीम लॉ गवर्निंग द कंट्री. It frames, our constitution frames the fundamental political principles, procedures, practices, rights, powers and duty of the government. The constitutional, the provision in India on the subject of distribution of the legislative power. What I am telling you, that the constitution provision in India on the subject of the distribution of legislative power. Which legislative power? I am telling about these are the constitution of India. It is the very clear instructions given that the powers should be categorized in three parts, in three lists. The subject which is important, it would be categorized in three lists. Okay, let us come and try to understand what I am telling you. The power between the union and the state are defined under the several articles and the schedule. Union and the state are defined under the several articles and schedules. Schedules, I am telling about that schedules. In our constitution nowadays, how many schedules? Kitne schedule hai? To 12 schedule, 12 aane sochiya hai. Theek? Schedule matlab Hindi mein kehte hain isko anusuchiya. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. The seventh schedule, according to seventh schedule, kehta hai the seventh schedule under Article 246 of the Constitution deals with the division of power between the union and state legislative. Under Article 246. Of the constitution deals with the division of the power between state and center, between union and state. That is the provision. Ye vyavastha di gayi aur kehta hai ki between union and state legislative it contains three lists, the union list, state list and concurrent list. Union list, state list and concurrent list. Why I am telling again and again that you have to what set in your mind that the constitution deals with the power. It categorizes the power in three subject list, the union list, the state list and concurrent list. Union list, it means the power of state. I mean to say that on those subjects only the parliament has right to make any law.
At the state list, only state has right to make a law. And concurrent list, both state and center, state and union, both have right to make a law. उनको कानून बनाने का अधिकार उनके ऊपर भी है. कॉन्करेंट लिस्ट पे राज्य और केंद्र दोनों अपने कानून बनाने के लिए स्वतंत्र है. राज्य सूची जो स्टेट लिस्ट है इस पे सिर्फ राज्य कानून बनाएगा. और ठीक उसी तरह से जो यूनियन लिस्ट के सब्जेक्ट है उसमें सिर्फ और सिर्फ केंद्र कानून बनाएगा. अब इनमें कौन कौन से विषय रखे गए, आई थिंक दिस इज नॉट इन योर सब्जेक्ट, बट लेट मी एक्सप्लेन यू ओनली टू आर थ्री मेन इंपॉर्टेंट थिंग्स. लाइक इन द यूनियन लिस्ट, द फॉरेन अफेयर्स, द डिफेंस, कम्युनिकेशन एंड दीज टाइप ऑफ अदर्स इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स दैट हैव पार्ट ऑफ द यूनियन लिस्ट. Similarly, in state, the medical facilities, education facilities, and little bit judicials on the taxes. But here, I clarify you, the tax that was in control of the union, that would be in control of him. Tax lagana, tax vasool karna, बड़े बड़े टैक्सों को, ये अधिकार केंद्र के पास है, यूनियन के पास है. हाँ, कुछ मैटर में राज्यों को भी अधिकार दिए गए हैं कि वो कुछ कर वसूल कर सकता है, लेकिन जो बड़े कर है, जो बड़े टैक्स है, उसको यूनियन ही वसूल करता है. अब आइए कॉन्करेंट में वो सारे सब्जेक्ट आ जाएंगे जिन पे कानून बनाना, सोशल वेलफेयर ऑफ द स्टेट की स्थापना करना एक नेसेसरी एलिमेंट के रूप में माना जाएगा. और इस पे कानून बनाने का अधिकार किसको होगा, इस पे कानून बनाने का अधिकार सिर्फ एक को होगा, एक को नहीं सॉरी, इस पे कानून बनाने का अधिकार दोनों को होगा, स्टेट गवर्नमेंट को भी होगा और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी होगा, यूनियन गवर्नमेंट. मतलब यहां पे स्टेट और यूनियन दोनों इस विषय पे कानून बनाने के लिए स्वतंत्र होंगे. कहता है एज फार एज मैटर ऑफ यूनियन एंड स्टेट लिस्ट, the vision list, I mean the union list, details the subject on which parliament may make law, while the state list deals those under the purview of the state, and the concurrent list, the both union and state have right to make a law on that subject. Concurrent list. Ab कहता है कि द कॉन्स्टिट्यूशन सॉट टू द बैलेंस दोस कंपटीटिंग क्लेम्स बाय प्रोवाइडिंग थ्री लिस्ट ऑफ द सब्जेक्ट, अ यूनियन लिस्ट विद सब्जेक्ट सच एज टैक्सेस, डिफेंस एंड द फॉरेन अफेयर्स, विच वुड बी द एक्सक्लूसिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द सेंटर. एक्सक्लूसिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, व्हाट ए गुड सेंटेंस गिवन बाय ऑथर इन दियर बुक. कहता है एक्सक्लूसिव responsibility of the center, and a state list of subject such as education and health, which would be taken care of principally by the state, a concurrent list under which would come subjects such as forest and agriculture, in which the center and the state would have joint responsibility. On the concurrent list, there would come subject such as forest and agriculture, in which the center and state would have joined the responsibility. I hope you are getting what I am telling you, my dear student. This was the greater disputes within the Constituent Assembly members. कि कौन ज्यादा powerful बनाया जाए, किसे ज्यादा ताकतवर रखा जाए, center को या state को. एक लंबी चर्चा चली, एक लंबा विवाद हुआ, और फिर दोनों लोगों ने इस बात को स्वीकार किया. दोनों लोगों के इस झगड़े को शांत कराने के लिए एक ऐसा मार्ग अपनाया गया, एक ऐसा
पथ एक्सेप्ट किया गया, अडॉप्ट किया गया, जिस पे दोनों की सहमति बन सके। आई मीन टू से दैट द कॉन्फ्लिक्ट्स दैट डिस्प्यूट्स इट वॉज गोइंग ऑन द एक्सट्रीम पथ डे बाई डे। हैविंग सीन द दिस सिचुएशन द कमिटी मेंबर डिसाइडेड दैट वी हैव टू सेट ए रूल, वी हैव टू मैनेज दिस प्रॉब्लम ऑन द जिनविन ग्राउंड, ऑन द बेसिस ऑफ द नीड्स द ड्राफ्टिंग कमेटी मेंबर्स एंड द लीगल एडवाइजर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, चेयरमैन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली एंड द वेरियस कमेटी मेंबर्स लाइक फ्लैग कमेटी, लैंग्वेज डिस्प्यूट कमेटी एंड आई थिंक देर वर द डिफरेंट डिफरेंट कमिटीज, दिस सेट एंड डिस्कस दैट वी हैव टू ट्राई टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम, बिकॉज इफ यू विल नॉट सॉल्व दैट प्रॉब्लम वी कैन नॉट इंटीग्रेट, वी कैन नॉट सेटिस्फाई द स्टेट, इट वुड बी नॉट इन फेवर ऑफ द आर डेमोक्रेसी न्यू बॉर्न कंट्री। सो दे डिसाइडेड की वॉट कि वी हैव टू मैनेज आर सिस्टम, विच टाइप ऑफ सिस्टम, कहते हैं वी हैव टू मैनेज एंड देन फर्स्ट दे काउंटेड द सब्जेक्टेड, फर्स्ट दे टेकन ऑल द सब्जेक्टेड विच इज इंपॉर्टेंट फॉर आर नेशन, फॉर बोथ स्टेट एंड यूनियन, एंड देन आफ्टर द डिस्कशन एंड डिबेट दे कैटेगराइज दीज ऑल सब्जेक्ट्स इन थ्री पार्ट एंड गिवन द प्रोविजन इन आर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 246 अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 246, 245 एंड 246 आर्टिकल, दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल विच गिव्स अस द प्रोविजंस व्हेन दिस टाइप ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज, जब इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट हो या होते हैं तो आर्टिकल 245 एंड 246 दैट प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल। इट क्लियरिफाई that how can we adjust, how can we solve that problem. And article 246, article 246 and the 7th schedule under the article 246 of the constitutions of India deals with the provision, deals with these provisions, this division that subject should be divided in three part, the union list, the state list and the some other subject which is very important. On that subject union and state both have right to make a rule, to make a law. कहते हैं कि दो चीजें और महत्वपूर्ण हैं, उनके ऊपर कानून बनाने का अधिकार किसे दिया गया, कहता है कि इस पर कानून बना सकते हैं दोनों, स्टेट भी और यूनियन भी। कहता है स्टेट में कितने पावर, कितने सब्जेक्ट होंगे, यूनियन में कितने होंगे, कॉन्क्रेट में कितने होंगे, तो क्लियरिफाई करते हैं कि इन द ओरिजिनली इन द यूनियन लिस्ट 99 सब्जेक्ट, बट नाउ इट द नंबर ऑफ दैट सब्जेक्ट दैट हैज इंक्रीज्ड, इट इज 100 सब्जेक्ट and subject list of the state, subject list for state. During that time originally there were how many, there were only 61 subject, but nowadays in the state list 66 subject. If you have seen, it is also
mention here. And in concurrent list, originally 46 subject, but nowadays that is 52 subject. कहता है कि अभी कितने हैं 46 to 52, 61 से 66 स्टेट में और 99 टू यूनियन लिस्ट में 100 सब्जेक्ट. यूनियन लिस्ट में अभी कितने हैं 100 सब्जेक्ट वर्तमान में. यूनियन लिस्ट में 100 सब्जेक्ट हैं, स्टेट लिस्ट में 66 सब्जेक्ट हैं और कॉन्करेंट लिस्ट में 52 सब्जेक्ट हैं. लेकिन पहले कितने थे, पहले ओरिजिनली 99, 61 और देन आफ्टर 46. कहता है कि जब संविधान बना तो सब्जेक्ट अलग अलग थे. तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे. गुड बाय एंड टेक केयर.